जैसे कि देख सकते हैं दोनों इंडोर आउटडोर है, एक ही आउटडोर है, एक ही आउटडोर है, दोनों को ऊपर करना है। इसको भी आउटडोर ऊपर कर देना है, ये वाला भी आउटडोर ऊपर कर देना है स्टैंड में लगा के। 5 फीट 5 जुड़ के यहाँ आउटडोर यहाँ पर रखा है ब्रेजिंग होके। जैसे ये देख सकते हैं आउटडोर उस सेट कर दिया, ऊपर करके छत से दूर कर दिया गया 5 फीट पैंप लगा के। अब थोड़ा सही लग रहा है, छत खाली खाली लग रहा है। 5 फीट पैंप लगा के उसको दूसरे सेट कर दिया हम लोग कि आराम। ये एसी उठा के उधर लगा दिया।